हेलो फ्रेंड्स। यदि आपको खांसी जुकाम वगैरह हो रहा है और दवाइयाँ लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है तो आप इस तरह से बना सकते हैं गुड़ और अदरक का एक दवा है, ये इसको बना सकते हैं। उसको खाने के बाद आपका खांसी जुकाम एकदम ठीक हो जाएगा। आपको 2 से 3 दिन तक ये खाना है और एकदम ये सॉलिड इलाज है खांसी जुकाम का। यदि कुछ भी चीज़ काम ना कर रही हो तो ये ब्रह्मास्त्र है खांसी जुकाम के लिए। तो इसको 2 से 3 दिन बनाएं इसी तरह से, और ये 2 लोगों के लिए मैंने बनाया है। और इसको ऐसे हल्का गुनगुना सा ही खाना है आपको, चम्मच से इस तरह से, और आपको बिल्कुल आराम मिल जाएगा इसको